नमस्कार, केपी न्यूज 24/7 में आपका स्वागत है। मैं हूं आयुषी विजयवर्गीय आपके साथ। तो चलिए खबरों के सफर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। बीदर की गोरनली ग्राम की महिला की हत्या, इसमें शामिल पति सहित अन्य गिरफ्तार। विधायक प्रभु चव्हाण तेलंगाना में चुनाव प्रचार कर रहे। कर्नाटक के मांड्या में कावेरी मुद्दे पर किसान संगठनों का विरोध जारी। भाजपा कोर पैनल केंद्रीय नेतृत्व से एलओपी प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त करने का आग्रह करेगा। चंद्रयान 3 से जुड़ी खबर, चंद्रमा मिशन का मजाक उड़ाने के लिए कर्नाटक में प्रकाश राज के खिलाफ पुलिस में शिकायत। मध्य प्रदेश के ऋण माफी, 500 रुपए में सिलेंडर और भी बहुत कुछ, मल्लिकार्जुन खड़गे ने लगाई वादों की झड़ी। चांद पर तिरंगा लहराने का काउंटडाउन शुरू। अब देखते हैं समाचार विस्तार से। बीदर में दिल दहला देने वाली घटना घटी है, जिसमें अपनी ही पत्नी की हत्या में पति शामिल है। तो वही घटना बीदर से सटे गोरनली ग्राम की है। प्राप्त सूत्रों के अनुसार बताया जा रहा है कि गोरनली ग्राम की निवासी लक्ष्मी नामी महिला की, जो दो बच्चों की मां भी है, उसका उसके पति देवर और ससुर ने मिलकर हत्या करने की बात लक्ष्मी के परिजनों ने बताई है। शहर के सरकारी अस्पताल में पोस्टमार्टम किया जा रहा है। बीदर शहर के न्यू टाउन पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया है और जांच चल रही है। इस संबंध में ग्रामवासियों और लक्ष्मी के परिजनों ने मीडिया से बात बताया कि उनकी बेटी की हत्या की गई है और ऐसा करने वालों को सख्त सजा देने की मांग की है। कैमरामैन संतोष की कवरेज। गंडा हेंडती मक्कळु बंदिरु, बंद तक्षण 2 गंटेगे फोन ಮಾಡಿದ್ರೆ ಕಿ ಹೋಗ್ಯಾಳ, ಯಾದಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ಯಾಳ ಏನಂತ ನಮಗೆ ಯಾವುದು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ। ಬಟ್ ಸಾಯಂಕಾಲ ಮತ್ತೆ ಅವರ ಮೈದನ ಏನು ಮಾಡ್ದ ಅಂದ್ರೆ 6:30 ಏನೋ ನಮಗೆ ಫೋನ್ ಮಾಡಿ ತಿಳಿಸಾನಂತ ಮನೆರಿಗೆ। ಅದರ ಸಲುವಾಗಿ ನಾವು ರಾತ್ರಿ 12:30 ತನಕ ಹುಡುಕಿವಿ, ಏನು ಹೇಳೋ, ಒನ್ಲಿ ಮಿಸ್ ಗೈಡ್ ಮಾಡೇ ನಾವು। ಏನಂತ ಅಂದ್ರೆ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದೇವೆ, ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದೇವೆ, ಪ್ರತಾಪ್ ನಗರದಾಗ ಇದ್ದಿದ್ದೇವೆ, ಮತ್ತು ಶಿವನಗರ್ ಧಾಬದ ಬಳಿ ಇದ್ದೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾನು ರಾತ್ರಿ ಬೆಳಗನ ಹುಡುಕಿ ಹುಡುಕಿ ಲಾಸ್ಟಿಗೆ ಗಾಂಧಿಗಂಜ್ ಸ್ಥಾನದಾಗ 3 ಗಂಟೆ ಇಲ್ಲ ದೇವಡಕ ಒಂದಕ್ಕಂಗ ನಾವು ಸುಳ್ಳು ಅಂದ್ರೆ ಏನು ಅಂದ್ರೆ ಕಾಣೆ ದಾಖಲಾತಿ ಮಾಡಿ ಹೋಗಿ ನಾವು, ನಮ್ಮ ಹುಡುಗಿ ಕಾಣೆ ಆಗ್ಯಾಳ ಅಂಥೇಳಿ। ಅದ್ರ ಬಾದ್ ನಾವೆಲ್ಲ ಕಾಣೆ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಾಡಿ ನಾವು ಮನೆಗೆ ಹೋದ ತಕ್ಷಣ ಒಂದು 1/2 ಅವರ್ ಬಿಟ್ಟು ಫೋನ್ ಬಂತಾವ್ ಹುಡುಗನ ಮೈದನೊಂದು ಬಂದು ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು ಅಂದ್ರೆ ಈಗ ನೀವು ಯಾರಿದ್ದೀರಿ, 4 ಮಂದಿ ಬರ್ರಿ, ಯಾರಿಗೆ ಕರ್ಕೊಂಬರ್ಬೇಡ್ರಿ, 4 ಮಂದಿ ಬರ್ರಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ಯಾರ। ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಬಂದಾಗ ಹೋದಾಗ ಅವ್ರು ಏನು ಹೇಳಿದ್ರು ಈ ನಮ್ಮನ್ನ ಆಗ್ಯದ, ಬಟ್ ನಾವರ ಅದ್ರಾಗ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ಯ ನಾವು, ನಮ್ಮ ಸರಿನೇ ಅದನ್ನ ಈಟೆ ಹೇಳ್ಕೊತ ಬಂದ ನಾನು। ಅದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ನೀವು ಠಾಣಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ಇದು ಮಾಡೀವಿ, ಅದು ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಪ್ರೊಸೀಜರ್ ಬಂದದ। ಅದು ಏನು ಮರ್ಡರು ಪ್ರತಾಪ್ ನಗರದಾಗ ಆರ್ ಟಿ ಆಫೀಸ್ ಹಿಂದ್ಗಡೆ ಮಾಡಬಾರ್ದು, ಜಲ್ಮ್ ಸಜಾ ಅವ್ರಿಗೆ, ಫಾಸಿ ಸಜಾ ಬರಬೇಕು ಅವ್ರಿಗೆ, ನಾವು ಬುಕಣೆ ಕಾರ ಓಸು ಮಂದಿಗೆ ಹಾಕಬೇಕು, ಆ ರಂಡರಿಗೆ ತರಬೇಕು, ಹೆಣದ ಕುಣಿವೆಲ್ಲ ನಿಂದಿರ್ಸ್ಬೇಕು, ಅವ್ರು 4 ಮಂದಿ ಕುಣಿವೆಲ್ಲ ನಿಂದಿರ್ಸ್ಬೇಕು, ತಂದು ಓಸು ಮಂದಿಗೆ ಹಾಕ್ತೇವೆ ನೋಡ್ರಿ ನಾವು, ಹೋಗ್ನೋ ಬಿಡಲ್ಲಿ ನಾವು, ಚಪ್ಪಲಿ ತಗೊಂಡು ಹೆಣ್ಮಕ್ಳಿದ್ದೇವೆ, ಚಪ್ಪಲಿ ತಗೊಂಡು ರಂಡಿಗೆ ಹೊಡಿತೇವೆ ನೋಡ್ರಿ, ಬಡ್ಗಿ ತಗೊಂಡು ಹೊಡಿತೇವೆ ರಂಡಿಗೆ, ಆಟ್ಯಾಗ ಮೈದನಿಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಹೊಡಿತೇವೆ ನಾವು, ಹಾಂ ಓಟ್ ತಾಕತ್ತದ ನಂಬಲ್ ಬಿ, ಹಾಂ ಯಾರು ಸರ್ ಮದರ್ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಅದ ರೀ, ಹಾಂ ಯಾರು ಮಾಡ್ಯಾರ, ಗಂಡ ಅತ್ತಿ ಮಾವ ಅವ್ರ ಮನೆಯರೇ ಮಾಡ್ಯಾರ, ಮತ್ತು 15 ದಿನದ ಕೊಲ್ಲೆ ಹಾಕ್ತಿ ಅಂತಂದಾರ ಅಂತ ರಂಡ್ಯಾರ ಹಾಟ್ಯಾರ, ಹಾಂ 15 ದಿನದಾಗಿನ ಜೀವ ಹೋಯ್ತದ ಅಂದಾರಂತ, ಅದು ನಮ್ಗೆ ಯಾರಿಗೆ ಖುನ ಇಲ್ಲ, ಅವರಿಗೆ ಖುನ, ಮನೆಯವರಿಗೆ ರಂಡಿಗೆ ಹಾಟೆಗೆ ಖುನ, ಆಕೆಗೆ ಹಣ್ಣಿಲ್ಲ ರಂಡಿಗೆ, ಜನ್ಮಕ್ಕೆ ಅದಕ್ಕೆ ಸಜ್ಜಾ ಮಾಡ್ರ ರಂಡಿಗೆ, ಅದು ಆ ರಂಡಿಗೆ ತಂದು ಮಾಡಿ ಸಜ್ಜಾ, ಹಾಂ ಆಕಿಂದು ಇದು ಕಂಟಣ ತೋರ್ ಮನೆ ಇದು ಇದಕ್ಕೆ ಮಳಗಾಯಿ ಕೊಟ್ಟಾರ ರಂಡಿಗೆ, ಹಾಂ ಮಳಗಾಯಿ ಕೊಟ್ಟಾರ, ಹಾಂ ಮಳಗಾಯ್ದಾರೆ ಸಂತ ಅತ್ತಿ ಮಾವ ಮೈದುನ ಮತ್ತು ಗಂಡ 4 ಮಂದಿ ಮಾಡಿ ಪೆಲೆನ್ ಮಾಡಿ ಹಬ್ಬದ ದಿನ ನಾಗರ ಪಂಚಮಿಗೆ ನಾಚಿಕೆಯಿಂದಳೆ ಬಂದನಂತಂದು ಮಾಡಿದವ್ರು। ಆಜ್ ಹಮರೇ ಗೋರ್ನಲಿ ಗ್ರಾಮಕ್ಕೆ ಬಚ್ಚಿ ಕಲ್ 4 ಬಜೆ 2:30 ಬಜೆ ಕಲ್ ಅವನಿಗೆ ದೇವರ್ ಫೋನ್ ಕರೆತೆ ಕತೆ ಐಸಾ ಕಾಮ್ ಹೇ ಆಪ್ ಥೋಡಾ ಘರ್ ಸೆ ಆಜಾವ್ ಬೋಲ್ಕೆ ಫೋನ್ ಕರ್ನೆ ಸೆ ಘರ್ ಸೆ ಉನ್ನೋ ಗಯೆ ಜಾನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಉನ್ಕೆ ದೇವರ್ ಕೆ ಸಾಥ್ ಜಾಕೆ 3-4 ಬಜೆ ತಕ ಉನ್ಕಾ ಫೋನ್ ಸ್ವಿಚ್ ಆಫ್ ಹುವಾ ಥಾ, ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ್ ಮೇ ಉನ್ಕೆ ಘರ್ ವಾಲೆ ಉನ್ಕೆ ಮಾಮು ಉನು ಸಬ್ ವಗರ ಫಿರೆ, ಫಿರ್ನೆ ಕಾ ಬಾದ್ ಮೇ ಉನ್ಕಾ ಕೋಯಿ ಮಸಲಾ ನಹೀ ಹೋಲಾ ಹಲ್ ಹುವಾ, ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ್ ಮೇ ಉನು ಸಬ್ ರಾತ್ ಕೆ 6:30 ಬಜೆ 7 ಬಜೆ ಕೆ ಕರೀಬ್ ಮಾಲೂಮತ್ ಹೋಗಿ ಘರ್ ಕೋ ಅಭಿ ಬಚ್ಚಿ ರಿಟರ್ನ್ ನಹೀ ಹುವಾ ಬೋಲ್ ಕೆ, ಹೋನೆ ಬಾದ್ ಉನ್ಕೆ ರಿಲೇಷನ್ ವಾಲೆ ಪೂರೆ ಮಿಲ್ ಕೆ ಪೂರಾ ಢೂಂಡ್ನೆ ಮೇ ಉದಾರ ಇದಾರ ಫಿರೆ ಕರೆ, ಉನ್ಕಾ ಕೋಯಿ ಏನು ನಹೀ ಮಿಲಾ, ಮಿಲ್ನೆ ಕೆ ಬಾದ್ 8-9 ಬಜೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಕಾಲ್ ಆಯಾ ಐಸಾ ಐಸಾ ಹುವಾ ಬೋಲ್ ಕೆ, ಉನ್ಕೆ ಅಮ್ಮಿಕೆ ಫೋನ್ ಕೋ ಆಯಾ ಕತೆ ಆತ ಉನ್ಕೆ ದೇವರ್ ಕರೆ ಕತೆ ಕರ್ನೆ ಸತಿ ಪೂರೆ ಗಾಂವ್ ವಾಲೆ ಅಮರ ಯೂತ್ ಕೆ ಜೋ ಬಚ್ಚೆ
उन सब मिलके के वहाँ जाको उधर इधर ढूंढे तक वो लोग अभी इनके अंडर में आ गए। आने के बाद उन्होंने हम करे बोल को उनका कोई मशूरा नहीं बोले, उन्होंने खाली इतना बोले कि कहाँ है क्या नहीं कि पता नहीं हमको भी नहीं। और आज के विधायक प्रभु चव्हाण जिन्हें तेलंगाना जिले के देवरकोंडा विधानसभा क्षेत्र का प्रभारी नियुक्त किया गया है, उन्होंने मंगलवार को देवरकोंडा में चुनाव प्रचार किया। आने वाले दिनों में तेलंगाना राज्य में होने वाले विधानसभा चुनाव की प्रारंभिक तैयारियों के लिए पार्टी के कार्यक्रम विधायक यात्रा योजना के हिस्से के रूप में उन्होंने डिंडी, सिंगराजपल्ली, कोंडामल्ली पल्ली सहित कई स्थानों की यात्रा की और पार्टी को मजबूत करने के लिए कई बैठकें की। पिछले एक सप्ताह में देवरकोंडा निर्वाचन क्षेत्र के दौरे पर रहे विधायक ने विभिन्न गांवों में पदयात्राएं करके दीवारों पर लिखकर और पोस्टर चिपकाकर ध्यान आकर्षित किया। प्रधानमंत्री मोदी ने सत्ता संभालने के बाद देश में विकास कार्यों की उपलब्धियों के बारे में और केंद्र सरकार की योजनाओं के बारे में जागरूकता फैलाई। उन्होंने मांग की कि अगले कुछ दिनों में होने वाले विधानसभा चुनाव में विकास समर्थक भाजपा पार्टी को सत्ता में लाया जाए। उन्होंने मंडल महाशक्ति केंद्र और शक्ति केंद्र पदाधिकारियों की बैठक ली और विधानसभा चुनाव में किए जाने वाले कार्यों, केंद्र सरकार की योजनाओं को प्रभावी ढंग से जनता तक कैसे पहुंचाया जाए और जीत के लिए क्या रणनीति बनाई जाए इस पर सलाह और सुझाव। विशेष संवाददाता की रिपोर्ट। राज्य के राजस्व मंत्री कृष्णा बयारी गोड़ा 24 अगस्त को बीदर के दौरे पर आ रही। 24 अगस्त को बेंगलुरु से विमान द्वारा हैदराबाद पहुंचेंगी और हैदराबाद से सड़क के मार्ग से बीदर आएंगी और सुबह 10:30 बजे बीदर जिला पंचायत में राजस्व विभाग की प्रगति समीक्षा बैठक में भाग लेंगी। मंत्री के निजी सचिव ने बताया कि मंत्री बैठक के बाद बीदर हवाई अड्डे से बेंगलुरु रवाना होंगे। विशेष संवाददाता की रिपोर्ट। अब देखते हैं राज्य के अन्य क्षेत्रों के समाज। कृष्णा राजासागर केआरएस बांध से तमिलनाडु के लिए पानी छोड़े जाने का विरोध मंगलवार को दूसरे दिन भी मांडिया में जारी रहा। भाजपा सांसद ए सुमलता के नेतृत्व में सोमवार को मांडिया में एक मेगा विरोध प्रदर्शन शुरू किया गया था। कई किसान संगठनों और जेडीएस ने भी विरोध को समर्थन दिया। कर्नाटक राज्य रायथा संघ केआरआरएस के सदस्यों ने मंगलवार को बेंगलुरु मैसूरु एक्सप्रेसवे को अवरुद्ध करके विरोध प्रदर्शन करने की घोषणा की। चूंकि पुलिस ने एक्सप्रेसवे पर विरोध प्रदर्शन करने की अनुमति देने से इनकार कर दिया, इसलिए सदस्यों ने मांडिया शहर में जय चामराजा जेसी सर्कल पर विरोध प्रदर्शन जारी रखा। रायथा संघ ने मंगलवार को एक्सप्रेसवे के निकास बिंदु के पास इंदुवालू गांव में विरोध प्रदर्शन करने की योजना बनाई थी। पुलिस की अनुमति से इनकार करने के बावजूद किसानों का एक वर्ग मांडिया तालुक में इंदुवालू के पास एकत्रित हुआ, इसलिए पुलिस ने इंदुवालू के पास एक्सप्रेसवे पर सुरक्षा उपाय बढ़ा दिए। किसी भी अप्रिय घटना को रोकने के लिए मौके पर 300 से ज्यादा पुलिसकर्मी और 3 डीएआर प्लाटून तैनात की गई। बताया जाता है कि भाजपा की कोर कमेटी ने सोमवार को पार्टी आलाकमान से जल्द ही विपक्ष के नेता और प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति का आग्रह करने का संकल्प लिया। सूत्रों के मुताबिक बैठक में इस बात पर चर्चा हुई कि नियुक्तियों की कमी का पार्टी के संगठन और गतिविधियों पर क्या असर पड़ रहा है। बताया जा रहा है कि इससे लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है। ऐसा कहा जा रहा है कि नेताओं ने इस पर चर्चा की है। बैठक में एसटी सोमशेखर यशवंतपुर और शिवराम हेब्बार येल्लापुर के भाजपा छोड़ने की संभावनाओं पर भी चर्चा हुई। कोर कमेटी ने दोनों विधायकों से रुकने के लिए अनुशंसा किए बिना उन्हें बनाए रखने के प्रयास पर करने पर चर्चा की। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष नलिन कुमार कटील, पूर्व मुख्यमंत्री बीएस येदियुरप्पा, बसवराज बोम्मई, डीवी सदानंद गोड़ा, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी, वरिष्ठ नेता सीटी रवि, गोविंद करजोल, केएस ईश्वरप्पा, आर अशोक, सीएन अश्वथ नारायण, वी श्री रामुलू, पार्टी उपाध्यक्ष बैठक में निर्मल कुमार सुराणा और महासचिव संगठन राजेश जी भी उपस्थित थे। जाहिर है कोर कमेटी ने लोकसभा चुनाव के लिए पार्टी की संभावनाओं पर चर्चा की। बताया जा रहा है कि ताजा सर्वे बीजेपी को 17 से 20 सीटें दे रहा है। नेताओं ने चर्चा की, हम 28 में से 25 सीटें जीतने के 2019 के प्रदर्शन को दोहराने के लिए और अधिक प्रयास करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि पार्टी को भ्रष्टाचार, स्थानांतरण, विकास की कमी के लिए राज्य में कांग्रेस सरकार से लड़ना चाहिए। सूत्रों ने जब बड़ी जानकारी साझा की, उन्होंने बताया है कि कथित तौर पर चंद्रयान 3 मिशन को मजाक उड़ाने वाले सोशल मीडिया पोस्ट के लिए अभिनेता प्रकाश राज के खिलाफ कर्नाटक के बागलकोट जिले के एक पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज की गई है। पुलिस ने मंगलवार को कहा कि अपने एक्स पोस्ट औपचारिक रूप से ट्विटर में अभिनेता ने कथित तौर पर भारत के महत्वाकांक्षी तीसरे चंद्र मिशन चंद्रयान 3 का मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि हिन्दू संगठन के नेताओं ने बागलकोट जिले के बनहट्टी पुलिस स्टेशन में अभिनेता के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है और कार्रवाई की मांग की है। रविवार को राज ने शर्ट और लुंगी पहने एक आदमी का कैरिकेचर साझा किया जिसमें वो चाय डाल रहा था और कैप्शन दिया, पहला दृश्य अभी चंद्रयान से आया है, विक्रम लैंडर जस्ट टॉकिंग। राज को तब से भारी आलोचना का सामना करना पड़ रहा है और लोग कह रहे हैं कि चंद्रयान 3 मिशन देश के गौरव से जुड़ा है। सोशल मीडिया पर आक्रोश का सामना करने पर राज ने बाद में एक्स पर स्पष्टीकरण दिया कि उनकी टिप्पणियां केवल मजाक के तौर पर थी, नफरत केवल नफरत देखती है। मैं हमारे केरल चायवाला का जश्न मनाते हुए आर्म स्ट्रांग के समय के एक चुटकुले का जिक्र कर रहा था। ट्रोल्स ने कौन सा चायवाला देखा? अगर आपको चुटकुला समझ नहीं आया तो चुटकुला आप पर है, बड़े हो जाओ।
बच्चों की कहानियों की किताब में छिपाकर रखी 15 करोड़ रुपए की कोकीन के साथ बेंगलुरु में पकड़ा गया जाम्बियन गिरफ्तार हुआ है। जाम्बिया के एक नागरिक को पिछले हफ्ते बेंगलुरु के केम्पेगोड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पहुंचने पर गिरफ्तार कर लिया गया था, जब उसके पास कथित तौर पर बच्चों की कहानियों की किताब में छिपाई गई 15 करोड़ रुपए की कोकीन पाई गई थी। उसके हाथ के सामान का निरीक्षण करने पर अधिकारियों ने कथित तौर पर बच्चों के लिए एक बड़ी सचित्र कहानी की किताब देखी, जिसमें बरामद की गई। यार रुक रहे, छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आगामी मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर भाजपा और कांग्रेस दोनों ने ही अपनी कमर कसना शुरू कर दिया है। चुनावी सीजन में भाजपा और कांग्रेस दोनों ने जनता को लुभाने के लिए कई बड़े ऐलान किए हैं। हाल ही में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे चुनावी सभा करने मध्य प्रदेश के सागर जिले में पहुंचे। यहां उन्होंने जनता के लिए वादों की झड़ी लगाई। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने ऐलान किया कि राज्य में उनकी सरकार आने पर किसानों को कर्ज से मुक्ति मिलेगी। उन्होंने कहा कि एलपीजी गैस सिलेंडर 500 रुपए में मिलेगा, महिलाओं को 1500 रुपए प्रति माह मिलेंगे, सरकारी कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू की जाए, 100 यूनिट तक बिजली बिल माफ होगा। खड़गे ने वादा किया कि उनकी पार्टी राज्य में जाति जनगणना भी कराएगी। उन्होंने बताया कि उनकी कार्य समिति में पिछड़े वर्ग के 6 लोग हैं। खड़गे ने एमपी की वर्तमान भाजपा सरकार को अवैध बताया। उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा ने हमारे विधायकों को चुराया। ऐसा ही कर्नाटक और मणिपुर में भी हुआ, जहां वे निर्वाचित नहीं होते हैं वहां भाजपा ऐसा करती है, लोगों को ईडी का डर दिखाकर सरकार बनाती है। खड़गे ने कहा कि भाजपा वाले पूछते हमने 70 सालों में क्या किया, हमने संविधान बचाया इसलिए वे प्रधानमंत्री बने। मध्य प्रदेश में साल के आखिर में विधानसभा की 230 सीटों के लिए चुनाव आयोजित किए जा सके। कांग्रेस ने राज्य के लिए रणदीप सुरजेवाला को प्रभारी महासचिव बनाया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने भी बीते गुरुवार को चुनाव के लिए 39 सीटों पर उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। अब से 31 घंटे बाद भारत इतिहास रचने वाला है। जो काम करने में अमेरिका, चीन और रूस नाकाम रहे, वो मिशन हिंदुस्तान पूरा करने वाला है। कल शाम 6 बजे पूरी दुनिया की नजर भारत पर होगी, क्योंकि कल शाम को भारत का चंद्रयान 3 चांद की जमीन पर लैंड करेगा। इसरो ने लैंडर विक्रम की सॉफ्ट लैंडिंग की सभी तैयारियां पूरी कर ली है। कल शाम 6:04 पर लैंडर विक्रम की चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंडिंग होगी। इसरो सेंटर में लगातार चंद्रयान 3 की मॉनिटरिंग की जा रही है। अब तक सब कुछ प्लान के मुताबिक चल रहा है। लैंडर विक्रम के सभी हिस्से ठीक तरह से काम कर रहे हैं, और अगर किसी वजह से कल सफल लैंडिंग नहीं हो पाती है तो इसके लिए भी इसरो ने प्लान बी तैयार कर लिया है। ऐसे हालात में चंद्रयान 3 की लैंडिंग 27 अगस्त को कराई जाएगी। लैंडर विक्रम की लैंडिंग 4 चरणों में होगी। इस दौरान लैंडर की स्पीड को कम करके उसे चंद्रमा की सतह पर पहुंचाया जाएगा। पहले चरण में लैंडर 30 किलोमीटर से 7.5 किलोमीटर की ऊंचाई पर आएगा। वहीं दूसरे चरण में लैंडर विक्रम 7.5 किलोमीटर से 6.8 किलोमीटर की ऊंचाई पर आएगा, जबकि तीसरे चरण में 6.8 किलोमीटर से 800 मीटर की ऊंचाई पर आ जाएगा, और आखिर में लैंडर विक्रम 800 मीटर से 150 मीटर की ऊंचाई पर पहुंचेगा। दक्षिण भारतीय फिल्मों के सुपरस्टार रजनीकांत इन दिनों अपनी फिल्म जेलर के प्रमोशन में लगे हुए हैं। रजनीकांत की फिल्म जेलर खूब कमाई कर रही है। इस बीच वो फिल्म प्रमोशन के लिए उत्तर प्रदेश पहुंचे। यहां रजनीकांत ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने सीएम योगी के पैर भी छुए और आशीर्वाद लिया। योगी आदित्यनाथ ने भी रजनीकांत का स्वागत गर्मजोशी के साथ किया। इस बीच योगी आदित्यनाथ के पैर छूने को लेकर वे ट्रोल होने लगे। अब रजनीकांत ने इस मामले में सफाई दी। चेन्नई पहुंचे रजनीकांत ने मीडिया से बात की। उन्होंने कहा कि योगियों और सन्यासियों के पैर छूना और उनका आशीर्वाद लेना मेरी आदत, भले ही वो मुझसे उम्र में छोटे हों, मैंने इसलिए ऐसा किया। बता दें कि रजनीकांत ने योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की और उनके साथ फिल्म जेलर भी देखी। इसके बाद रजनीकांत ने यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री व समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव से भी मुलाकात की थी। हिमाचल और उत्तराखंड में ताबड़तोड़ बारिश ने कहर बरपा रखा है। अगले कुछ और दिन भी दोनों पहाड़ी राज्यों के लिए काफी परेशानी भरे रह सकते हैं। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी ने 22 से 24 अगस्त तक हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी से बहुत भारी बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने 26 अगस्त तक बारिश की भविष्यवाणी करते हुए चंबा और मंडी जिलों के जल ग्रहण क्षेत्रों में अचानक बाढ़ के मध्यम खतरे की भी चेतावनी दी। उत्तराखंड में इस चेतावनी को देखते हुए मंगलवार को टिहरी जिला और जौनपुर में 1 से 12वीं तक के सभी स्कूल बंद रहने के आदेश दिए गए हैं।
मौसम कार्यालय ने कहा कि भारी बारिश के कारण भूस्खलन, अचानक बाढ़ और नदियां और नालों में जलस्तर की वृद्धि हो सकती है। इसके अलावा खड़ी फसलों को भी नुकसान हो सकता है। बता दें कि पहाड़ी राज्यों में पिछले कुछ महीनों में लगातार बारिश के कारण तबाही का भयंकर मंजर देखा गया, जिसमें कई लोगों ने अपनी जानें भी गंवाई हैं। अगले दो दिनों में राज्य के विभिन्न हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी के मद्देनजर मंगलवार को टिहरी जिले के भिलंगना, चंबा, नरेंद्रनगर और जौनपुर में कक्षा 1 से 12वीं तक के सभी स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्र बंद कर दिए गए। उत्तराखंड में भारी बारिश हो रही है, जिससे कई जगहों पर भूस्खलन और अचानक बाढ़ आ गई। चुनाव से पहले विपक्षी दलों का गठबंधन इंडिया एक के बाद एक मीटिंग कर रही है। इससे पहले बेंगलुरु में विपक्षी दलों की बैठक आयोजित की गई थी, वहीं अब अगली बैठक महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में होने वाली है। राजद प्रमुख और बिहार के पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव ने इस बाबत कहा कि लोकतंत्र में विश्वास रखने वाले, लगभग समान विचारधारा वाली 18 से 19 पार्टियां एक साथ आई है। उन्होंने कहा कि पटना से बेंगलुरु तक हमने बैठकें आयोजित की और हमने गठबंधन का नाम इंडिया रखने का फैसला किया। उन्होंने कहा कि 30 या 31 अगस्त को मुंबई में हमारी एक और बैठक होगी, यहां सभी दल तय करेंगे कि क्या होगा। बता दें कि लालू यादव से पहले आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने इस बात की पुष्टि की थी कि मुंबई में होने वाली इस बैठक में वो शामिल होने वाले हैं। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि हां, हम मुंबई जाएंगे और जो भी रणनीति बनेगी उस बारे में अवगत करा दिया जाएगा। यहां रुक रहे एक और छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। ब्रेक के बाद बढ़ते हैं आगे। रूस और यूक्रेन के जंग को 1.5 साल बीत रहे हैं, इसके बावजूद जंग थमने का नाम नहीं। अब तो यूक्रेन भी रूस पर लगातार पलटवार कर रहा है, इसके लिए उसे नाटो संगठन के देशों का सहयोग मिल रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यूक्रेनी अधिकारियों ने मॉस्को के पास स्थित रूसी सैन्य हवाई अड्डे पर ड्रोन हमला करने की पुष्टि की है। सीएनएन ने यूक्रेन की डिफेंस इंटेलिजेंस के प्रवक्ता एंड्री यूसोफ के हवाले से सोमवार को स्थानीय मीडिया को बताया कि रूस के कलुगा क्षेत्र में श्याइकोवका हवाई अड्डे पर ड्रोन हमले में एक विमान क्षतिग्रस्त हुआ। यूसोफ ने कहा कि हमले में कम से कम एक विमान हो गया है, जैसा कि ज्यादातर मामलों में होता है। रूसी शासन नुकसान और क्षति की वास्तविक सीमा को छिपाने की कोशिश कर रहा है। गौरतलब है कि शाइकोव का सैन्य हवाई अड्डा टूपोलेव TU-22M3 सुपरसोनिक लंबी दूरी के बमबर्षकों का संचालन करता है। इनका उपयोग फरवरी 2022 में आक्रमण की शुरुआत के बाद से रूस द्वारा यूक्रेन में हमला करने के लिए किया गया। पाकिस्तान की कंगाल हालत पर कई बार अफगानिस्तान की तालिबान सरकार भी तंज कस चुकी है, वहीं पाकिस्तान की सेना की हालत भी खस्ता है। इसे लेकर भी अब तालिबान काफी मजाक उड़ा रहा है। तालिबान ने तो पाकिस्तान की सेना की ताकत पर ही सवालिया निशान उठा दिया है। तालिबान ने कहा कि उसे पाकिस्तान की सेना की ताकत पर संदेह है। तालिबान लगातार पाकिस्तान के हुक्मरानों और उनकी सेना की नाकामयाबी पर सवाल उठाते रहे। दरअसल पाकिस्तान की ओर से पाकिस्तान तालिबान यानी कि TTP को पालने, पोसने और शह देने के लिए अफगानिस्तान की तालिबान सरकार पर आरोप लगाया जाता रहा। इस पर अफगानिस्तान ने कई बार दो टूक जवाब दिया है। इसी बीच एक बार फिर तालिबान ने पाकिस्तान पर सवाल उठा और पाकिस्तान की सेना की ताकत पर संदेह जताया। हाल ही में तालिबान का यह बयान तब आया है जब पाकिस्तान ने अपने देश में हाल ही में हुए दो आतंकवादी हमलों के लिए अफगानिस्तान में मौजूद आतंकवादियों को जिम्मेदार बताया। तालिबान ने सेना प्रमुख फसीउद्दीन फितरत ने रविवार को कहा कि इस्लामाबाद की अपनी सीमाओं को सुरक्षित करने की क्षमता संदिग्ध है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हर हमले के लिए अफगानिस्तान पर उंगली उठाता है, यह उसकी आदत बन चुकी है। अब एक नजर फिल्मी समाचारों पर। आमिर खान की दोनों एक्स पत्नियां एक साथ आई नजर, रीना दत्ता किरण राव ने साथ में दिए पेप्स को पोज। अब समाचार खेल जगत से है। चोट के बावजूद खेली पूरी एशियन सीरीज, अब वर्ल्ड कप से पहले मुसीबत में स्टीव स्मिथ। आखिर में देखते हैं समाचार बाजार के। महंगाई डायन अब ज्यादा दिन नहीं सताएगी, वित्त मंत्रालय की रिपोर्ट से मिली अच्छी खबर। चलिए एक बार फिर से नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। बीदर की गोरनली ग्राम की महिला की हत्या, इसमें शामिल पति सहित अन्य गिरफ्तार। विधायक प्रभु चव्हाण तेलंगाना में चुनाव प्रचार कर रहे। कर्नाटक के मांड्या में कावेरी मुद्दे पर किसान संगठनों का विरोध जारी। भाजपा कोर पैनल केंद्रीय नेतृत्व से LOP प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त करने का आग्रह करेगा। चंद्रयान 3 से जुड़ी खबर, चंद्रमा मिशन का मजाक उड़ाने के लिए कर्नाटक में प्रकाश राज के खिलाफ पुलिस में शिकायत।
मध्य प्रदेश के ऋण माफी 500 रुपए में सिलेंडर और भी बहुत कुछ। मल्लिकार्जुन खड़गे ने लगाई वादों की झंडी। चांद पर तिरंगा लहराने का काउंटडाउन शुरू। केपी न्यूज के इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम ताजा खबरों के लिए आप बने रहिए केपी न्यूज 24/7 के साथ। धन्यवाद।